ठीक है, अभी कैसा है? ठीक। जो दर्द वर्द था अभी कैसा लग रहा है अभी? आराम है। आराम है। ये शोल्डर वाला जो कंधा ही बता रहे थे अभी? ठीक है, वो जो बैक पेन के बारे में था, क्या कहेंगे जब आए थे और अभी के ट्रीटमेंट के बाद? दोनों में बहुत अंतर बहुत अंदर है अभी। रिलीफ है। है। चलिए ठीक है। एक 4 एक्सरसाइज और बताएंगे, 2 दिन के बाद फिर आपको एक दिन और बुलाएंगे, ठीक है? ठीक है। बहुत अच्छा, परफेक्ट। सांस छोड़िए। बहुत अच्छा। ठीक है, ये सांस छोड़िए।